एक्साइटमेंट इतनी कि पैर जमीन पर नहीं टिक रहे थे। पर ज्यादा हैरानी इस बात की थी कि घर पर हमेशा कुटाई खाने वाले हम बच्चों से भी सब लोग बड़े ही प्यार से बात कर रहे थे। लेकिन ये सारे ख्याल बहुत पीछे छूट गए जब शुरू हुआ भागम दौड़ का खेल। कान बंद और पेट में गुदगुदी शुरू। ये फीलिंग तो जानी पहचानी थी, पर यहाँ ड्राइवर से साइड में गाड़ी रुकवा नहीं सकते थे। जान की इतनी फिक्र की जोर से आंखें बंद की और 111 रुपए की मन्नत भी मांग डाली। गुदगुदी बंद हुई तो आंखें खोली और फ्लाइट के बाहर का नजारा देख के मेरी आंखें आज भी फटी की फटी रह जाती।